हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू अनदर वीडियो। टुडेस वीडियो इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। आज की वीडियो जो बहुत फ़नी वीडियो है, क्योंकि आज की वीडियो बेसिस है प्रैंक वीडियो पर। जो प्रैंक वीडियो ट्रेन हॉर्न के जो प्रैंक वीडियो है उस पर बेसिस है। तो अगर वीडियो अच्छे लगे तो शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन जो पहले वीडियो आपको पहुँच जाएगा। तो चलिए वीडियो पे। A few moments later. बहुत फनी होने वाला है। No, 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 no. No, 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 no. ओ भाई साहब, बहुत फनी है, बहुत फनी है। अब ये दुकान के इधर गए, दुकान में मामू पीछे तो देखो, पीछे तो देखो। बेवकूफ बनना बहुत आसान है। अरे यार पीछे तो देख, पीछे। No, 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 no. सुसु कर रहे हो बेटे, अभी देखो क्या होता है। पकड़ पकड़ सुमा। No, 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 no. No, no. कुछ इसे कुछ। प्रैंकिंग प्रैंक। वो चला गया, कैमरे को देखे हाय हाय। हाँ ऊपर कैमरा है, देख ऊपर कैमरा है। तो कैसा था वीडियो? आप सबको होप अच्छा लगा होगा। इफ यू लाइक इट द वीडियो, प्लीज मेंशन इन द कमेंट सेक्शन the more video you like it, I will react on the basis of that video. Please, we'll see you on the next video. Till then, bye bye.